दिल्ली में मौसम बदल रहा है और लोगों को दे रहा है गंदा खांसी जुकाम। अगर आप रिलेट कर पा रहे हो इस बात से तो मेरे पास एक रेसिपी है जो आपकी इस खांसी जुकाम को ठीक कर सकता है। चलो फिर ओल्ड मंक से लेकर बनाते हैं गरम गरम हॉट टॉडी विच आई एम वेरी श्योर विल हेल्प यू विद योर कोल्ड एंड कफ। विस्की ग्लास में प्रॉपर सिनेमन स्टिक डाल के उसके ऊपर थोड़ा सा नींबू और एक चम्मच हनी डाल के ऊपर से 45 ml ओल्ड मंक ऐड कर देना। अगर आप प्रॉपर बेवड़े हो तो उसको 60 ml भी कर सकते हो। पर एक गर्म ग्लास पानी डाल के हॉट टॉडी रेडी है। खांसी जुकाम के लिए नानी के नुस्खे तो बहुत मिलते हैं, मुझे लगा नाना समाज गुस्सा ना हो जाए इसलिए मैं लेकर आया नाना का नुस्खा। आज ये रेसिपी ट्राई करो, अच्छी लगे तो मुझे फॉलो जरूर कर लेना। अगर दारू नहीं पीते हो तो इस रील पे क्लिक करके ये रेसिपी भी जरूर देखना। थैंक्स, बाय।